हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करेंगे एस्टाकाइंड एलएस ड्रॉप के बारे में। जिन बेबीज़ के अंदर नमोनिया जैसी प्रॉब्लम रहती है, कोल्ड रहता है, कफ रहता है और नाक से पानी आता रहता है और छींक आती है और सांस लेने में प्रॉब्लम हो चुकी है, तो यूज़ कर सकते हैं एस्टाकाइंड एलएस ड्रॉप। इसको आप मेडिकल या केमिस्ट से लें, परचेज़ करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। ये आपके बेबीज़ के लिए अच्छा काम करने वाली है। ये मैनकाइंड डिवीज़न से मैन्युफैक्चर की जाती है। इसके अंदर प्रेजेंट होता है साल्बुटामॉल, लिवोसाल्बुटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोक्सल, हाइड्रोक्लोराइड एंड ओएनफिजिन। ओरल ड्रॉप होती है। आप इसको ज़रूर लें और बच्चे में यूज़ कराएं। ये आपके बच्चे के लिए बेस्ट ड्रॉप रहेगी। वीडियो अच्छी लगी तो फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें।